आज दोपहर के समय सियालदह एक्सप्रेस ट्रेन अमृतसर से दिल्ली की तरफ जा रही थी। जब मानावाला स्टेशन पर पहुंची तो रेलवे स्टेशन के कर्मचारियों ने देखा इंजन के पिछले भाग से धुआं निकल रहा था। उसी समय रेलवे कर्मियों ने जंडियाला गुरु रेलवे स्टेशन पर फोन करके ट्रेन को रोकने के लिए कहा। जब ट्रेन करीब दोपहर के 1:20 पर जंडियाला गुरु पहुंची तो स्टेशन मास्टर धर्मेंद्र सिंह ने ट्रेन को रोका तो इंजन से धुआं निकल रहा था और जनरेटर में आग लगी हुई थी। जब आग को बुझाने की कोशिश की गई तो नीचे का सिलेंडर फट गया और जोरदार धमाका हुआ। इंजन के पुर्जे दूर खेतों तक जा गिरे, जिससे एक कर्मचारी जख्मी हो गया, जिसे जालंधर हॉस्पिटल में रेफर करवाया गया। इस घटना के कारण सभी ट्रेनें लेट हो गई और यात्रियों को असुविधा का सामना करना पड़ा। ट्रेन खलोती ही धुआं जिहा पिछे बहुत निकलिया, उन्हें गड्डी खिलारी, बाद मुड़ के अग बुझाउण लई सिलेंडर जिहा लैके छोटा बड़े थल्ले तो सिलेंडर फट गया और पहली चीज आके डिग्गा है। कोई नुकसान नहीं हुआ? नुकसान ड्राइवर के हथा ते लगियां सट्टां। जंडियाला गुरु से सुखजिंदर सिंह और कंवलजीत सिंह, जीवे पंजाब के लिए। हमसे पहले कोई करके दिखाए, जब कहीं नहीं हो समाधान तो आपकी हर समस्या का होगा समाधान यहाँ। नो फीस नो चार्ज, 11 घंटों में 101% समाधान। स्पेशलिस्ट किया कराया प्रेम विवाह, सौतन का दुख, प्रेम संबंध, मनचाहा प्रेम विवाह या वशीकरण, नौकरी या कारोबार। पंडित महागुरु जी 9781464992 9779838723।